आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इम्तियाज़ एजुकेशन। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, जिन लोगों ने पंजाब पुलिस में एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर अप्लाई किया था जेल पुलिस में, ठीक है जी, तो अब नेक्स्ट उनका जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए ईमेल्स आना शुरू हो चुकी हैं। अगर आपने जेल पुलिस में कंप्यूटर ऑपरेटर पर ऑनलाइन अप्लाई किया था जॉब्स पंजाब जॉब्स पोर्टल के ऊपर, ठीक है जी, तो अब उसके लिए ईमेल्स आना शुरू हो चुकी हैं। ठीक है जी, यहाँ पर देखिए एक कैंडिडेट को मेल आई है। डियर कैंडिडेट, दिस इज टू इन्फॉर्म दैट यू हैव बीन शॉर्टलिस्ट फॉर द पोजीशन ऑफ जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर। योर इनिशियल टाइपिंग टेस्ट हैज बीन शेड्यूल्ड एज फॉलोज। टेस्ट डेट जो है वो 18 अप्रैल 2026 है। टेस्ट टाइम जो है वो 11 AM से लेकर 11:45 AM तक है। ठीक है जी, बैच 7 है। लोकेशन जो है गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी कोट वाली रोड धोबी गेट जो है नेक्स्ट फैसलाबाद। ठीक है जी, फैसलाबाद के लोगों के लिए मेल्स हैं। नेक्स्ट भावलपुर रीजन और इसी तरह से रावलपिंडी और नेक्स्ट लाहौर वगैरह तमाम अजला में जो है जिनमें ये सीट्स आई हुई थी उनके जो उम्मीदवार हैं उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है। ठीक है जी, यू आर रिक्वायर्ड टू ब्रिंग यूर ओरिजिनल CNIC एंड ऑल एजुकेशनल एंड एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंट्स टू शो एट सिक्योरिटी चेक पॉइंट्स। आपने अपने साथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, शनाख्ती कार्ड लेके जाना है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो वो लेके जाना है। ठीक है जी, होप यू हैव यू एट अबव मेंशन डेट एंड टाइम। ठीक है जी, बेस्ट रिगार्ड्स ह्यूमन रिसोर्स विंग पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड। ठीक है जी, तो जिन लोगों ने जेल पुलिस में जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया हुआ था तो उनके जो है वो टेस्ट के लिए उनको मेल्स आ रही हैं। अपनी मेल्स चेक करें। ठीक है जी, मेल को रिफ्रेश करें, आपका डाटा ऑन होना चाहिए, फिर ही आपको जो है वो मेल्स रिसीव होंगी। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़। दुआ में जरूर याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।